काटते वीडियो साल भर के। मिट्टू क्यों मिट्टू काटने वाला था हाथ को? मिट्टू काटने वाला था हाथ को, काटा है अभी, देखो खून। मिट्टू काटा ना बच्चा अभी हाथ को, देखो खून। हाथ को भी काटता है दोस्तों, ये मस्ती भी करता है, बहुत बदमाश हो चुका है मिट्टू। तेरा नाम साले मिट्टू नहीं डेविल रखना चाहिए था, है ना मिट्टू? डेविल।